अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदे सारे यूट्यूब चैनल दसे व्लॉग। अच्छा दोस्तों, आज मैं तो कहना पिया कि बैठक रंग थी कि 1 2 3 ये दोस्तों ये फ्रंट वगैरह बैठक का रंग वगैरह सारा ठीक है। तो हुन रह गई ये वाली साइड, ये साइड रंग थे हाल रह गई। कल पता नहीं रंग वगैरह ख़त्म थी गई वाला तेल थी कि मिस्त्री लगेगी आई। ये साइड कंप्लीट ये तक रहेगी, वो साइड भी रहेगी। अंदरों बाहर मतलब अंदरों भी रंग थी वो मैं तो डोल के दिखा ना अंदरों भी। ये देखो दोस्तों अंदरों भी सारी रंग थी चुकी है कंप्लीट। ते अज अस चाह के आए दुकान तो बोर्ड, ये बोर्ड पुराना थे आखिर नवा बोर्ड लाने जगह उत्ते ते भी जरा ये बोर्ड चेंज करना है। बोर्ड टूटा खड़े ते पहले एक रिक्वेस्ट है जिन्हें भाई हाल तक सारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब तो पहले सारे चैनल सब्सक्राइब करके ने मिलने आज दी मज़ेदार वीडियो नाल। सुबह सुबह मैं कट के बैठा दिया ते माशाअल्लाह बादल वगैरह बना कर चेक। आज मौसम बिल्कुल ही माहौल है दूजी तीसरी बार आज बारिश मतलब धुप वगैरह क्या नहीं निकल दे। माहौल का मौसम चेक करो माशाअल्लाह। ते अगे सुबह सुबह कटरा कट के बाहर बैठे थे क्या नहीं माना सारे आए उधर मेहमान अखने गए उधर बाल में बाहर बैठा दिया वो आम उनको नाश्ता करवेना। नाश्ता करवाने तो बाद मैं कोई धाना धोना माल मिलते हैं सही तो दुकान से बन के। अच्छा दोस्तों हूँ मैं तैयारी वगैरह करके दी है ते मेहमान वगैरह उधर सामने बैठे मैं तो कहना मिलते पे दुकान ते अज भी ऐसे एक जगह तो रेटिंग लहा होनी है वो भी तो मैं दुकान दे मन बोला जैसे ना कि तो ऐसा रेटिंग लहा होनी है क्या करना है। और सामने दोस्तों मेहमान बैठे पे मैं नाश्ता वगैरह करके थे हम जुलते हैं दुकान पे बन के वरा चाहे असद भाई को असद भाई चाह के बात मानने लाइटिंग लहा दोस्तों मैं आ गया मैं लाइटिंग लावन किते ते असद भाई एंट्री गेट लाइटिंग वाला ओखरे इन जगह ते लाया से रश्का लग मसले में मैं क्या वो भी चाह गिंदा लाइटिंग वगैरह में सारी लहा के दी है इंशाल्लाह। दोस्तों होना सा लाइटिंग वगैरह सारी लहा के दी से ते कंप्लीट मान वगैरह लोड थी ना पे असद भाई होन आ गए जवान में आ के दिए असद भाई होन आंदे पे शहरी के अंदर गए जल्दी आने पे वजह ने दोस्तों सारा लाइटिंग वाला सामान लहा के जैसे उत्ते एंट्री गेट वगैरह लोड करके जैसे रश करते तो ई साइड में रश कला और अपना एडो भी एंट्री गेट दा वेलकम जाना तरीका करे वो लोड करना पे भाई ओके सोन मान सकते वे ठीक है असद मोटरसाइकिल चेक कर सब मोटरसाइकिल ते चलते हैं रश कला आसे भी रश कला नहीं आजे कहते भैया क्या दूं किराया दित्ती खरे भाई जहान ओ मेरे जहान भैया असा किराया कहंदे बनादा जितना सामान सट में मैंने है या जितो लाइटिंग करा मैंने है वो खाओ सामान वो वाला शादी वाले किराया देना साहब में मुफ्त डरी होते हैं सारी तय काम का पैसे कहना पे तुसा समझो सो कि इन्हें रश्का ने किराया कहन दिता रश्का ने किराया असा कहंदे बनादा। लहा के सारा दुकान तक रायता वाल सब टाइम ही कहने मिला वीडियो बनावन दा वाल बैग कम में पै गया दुकान दे कम में सामान वगैरह में सारा सामान लाइटिंग वाले दुकान से आ गया ते कल तो याद हो सी कि असा गया से मैरिज हॉल तो मोटर खोलन किते मैं कल वाले व्लॉग तो अपलोड किते जिसमें से मैरिज हॉल ते मोटर खोलन गया फिर ऐसे आज बला सब मोटर बना के दिए डिमांड वगैरह कंप्लीट करके ये मोटर बनी पी है अगर कल वाला व्लॉग क्या दिखा था वो बन के देखिनो उन्हें ऐसे मोटर मैरिज हॉल तो खोल के ऐसे ये मोटर गए सर हूँ अस मोटर को मुकम्मल रिवाइंड वगैरह करके थे भाई को फोन के बैठा वो आके मैं हूँ आवे ना भला गुल जाए गुला ने मैं नहीं लाना तू लंबा सरवा के खोला को लवा के। अच्छा दोस्तों तो आज माशाल्लाह पहले बादल वगैरह बन रह गया तो हम मतलब धुप वगैरह निकली कर चेक करो धुप वगैरह फुल हाई लेवल से निकली गई दोस्तों। आज गर्मी वगैरह क्या नहीं ठंडी हवा शवा गुली करिए जिटे भी हवा वगैरह ना पैना पैसे हल्दा अपनी जगह दोस्तों ये देखो हवा वगैरह खुली करिए दोस्तों चेक करो बिजली बढ़ावा की
ते मीटर हैं दुहाई 2 मीटर दुहाई मीटर वापस लिखा दुहाई परेशान थे मीटर दुहाई क्या दुहाई चाचे परेशान है वाह कोई मीटर मिलो नहीं दे अच्छा जूम करके भी मीटर का नंबर नहीं देता तेरा नंबर ऐसे 3999 भैया दे दें टी शर्ट ना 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 मेरे बाप रे एक ही गाने 100 मीटर चेक करो दोस्तों काफ़ी देर तो बाद भाई बिजली भाई है भाई मीटर ए आला है दसा घंटा तो गुलेंदे रह गए मीटर नहीं मिलता पिया लेकिन मिल गए जोर वगैरह ख़राब थे भी सही करके दुकान से मिल गए। अच्छा दोस्तों अज मैं वक्त आ गया शोर आना पे नाल मार्केट आला वो नाल जाओ घर वहाँ के मेरे कटे तो लगा जो वक्त जुलते हैं तो वाले साहब को मैं दुकान बंद करके वह पे आज मैं माशाल्लाह वक्त आ गया बैल दे पैंट से बच्चे दी 2% मैं तेनी भी मस्जिद टॉक जूम करके दिखाना बैल चार्जिंग चलाना वाला नमाज पढ़ के ना बाद वाल ये में मिलते हैं क्या खाना होते हैं अम्बली खाना होता है अच्छा दोस्तों अस्सलाम वालेकुम सुबह थी गई थे रात को मैं घर आ गया मैं बाद नमाज पढ़ने बाद बाल मौसम खराब है ते बारिश मेरे गला खराब था ते बारिश आ गई बारिश फुल है तेज़ बारिश है ये ते नाल में नामा भी है तो मैं देखे बारिश का पानी हाल तक रोड तक रहती है हाल बारिश आई है फुल तेज बारिश है ये अच्छा दोस्तों बारिश आना भाई हमने मोटरसाइकिल खराब थी के सामने देखो मोटरसाइकिल है बारह मोटरसाइकिल तो खैर रहेगा ना मोटरसाइकिल पानी पे गया वो हमसे स्टार्ट नहीं थी ना बारिश आना वो भी तकलीफ है चल उन्हें सवेरे पे दुकान थे तो थी उनके दुकान पे पहुंच गया टाइम कहने मिला सुबह वाले में वीडियो कहनी बनाई टाइम पे दूधा ते मैं तो ना रोड का हाल लिखना है कि रोड पे बारिश आना कितना पानी है फुल है दोस्तों रोड पे पानी है कौन है ज़्यादा बारिश अच्छा दोस्तों जिन्हें भाई सारी आधी वीडियो मक्खी आ गई अच्छी लगी हो तो कमेंट से लाजमी डिस्कशन जिन्हें भाई हाल तक सारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो भी लाजमी सब्सक्राइब कर मिलते हैं इंशाल्लाह नवे व्लॉग दे नाल।